फ्रांस की जानी मानी कंपनी साफरान के द्वारा भारत के आमका फाइटर जेट के लिए अब एक नया इंजन ऑफर किया गया है। भारत के लिए एक बहुत ही स्पेशल ऑफर बन जाता है फॉर 3-4 मेजर रीजन। पहली बात, साफ साफ ये कहा है कि जो इंजन हम लोग आपको देंगे वो रफाल जेट्स में जो इंजन लगा हुआ है उससे एक अलग इंजन हम लोग आपको ऑफर करेंगे। दूसरी बात कि जो इंजन हम लोग आपके लिए ऑफर कर रहे हैं वो स्पेसिफिकली आमका को ध्यान में रखते हुए उसको हम लोग एकदम नए सिरे से बनाना शुरू करेंगे। एंड थर्ड एंड द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग, जो इंजन बनाएंगे उसकी जो इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स हैं हम लोग जो है भारत को ही देंगे। एंड साथ में कल को अगर भारत चाहे तो उस इंजन को अपने देश में से एक्सपोर्ट भी कर सकता है। ये